Hello dear, welcome to Niji Education. This is third lesson of fifth standard, factors and multiples. And this is last topic, divisibility rules. Okay, and what are these that we are going to learn now? If you are new here, then don't forget to subscribe this channel and press the bell icon so you get notification for every educational video that we upload. Okay, so we have completed all the important topics of this lesson about factors and multiples. So if you haven't watched it, then you will find every part of this chapter in our playlist named Class 5 Maths. Okay, so let's start our today's topic, divisibility rules. Now, what are divisibility rules? So a given number is divisible by another number or not, that we can know after knowing these rules. Okay, for example, 120. Now 124 is divisible by 2, 8 or 4. Okay, kya 124 2, 8 ya 4 se exactly divisible hai ya nahi, ye hume pata chal sakta hai ye rules padhne ke baad. Okay, aur ye rule padhne ke baad aapko koi number kisi number se exactly divisible hai ya nahi wo division kiye bina hi find out kar sakte ho. Okay, for example, क्या 8 124 को एग्जैक्टली डिवाइड कर पाएगा? एग्जैक्टली यानी कि रिमाइंडर के बिना. लास्ट में जीरो रिमाइंडर आए, इसका मतलब कि नंबर ने दूसरे नंबर को एग्जैक्टली डिवाइड करा किया है. ओके, तो क्या 8 124 को एग्जैक्टली डिवाइड कर पाएगा? ये हमें डिवीजन किए बिना ही फाइंड आउट कर सकते हैं. ओके, कैसे? तो चलिए इसके लिए हम देखते हैं सारे रूल्स. सो नाउ लेट्स लर्न अबाउट 2 फर्स्ट. ओके, so the number is exactly divisible by 2 if the number is even, that is the ones digit of number is 0, 2, 4, 6 and 8. Yani ki 2 every even number ko exactly divide karta hai. Even number yani ki kaun se number? Jis number ke 1 ke place pe 0, 2, 4, 6 ya 8 ho, wo sare numbers ko 2 exactly divide kar sakta hai. Okay, for example, 458. अब इस नंबर को क्या 2 एग्जैक्टली डिवाइड कर पाएगा? यस, बिकॉज इन दिस नंबर ऑन वंस प्लेस इज 8. ओके, एंड 8 इज इवन नंबर, सो 458 इज इवन नंबर, सो दिस नंबर इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 2. ओके, 570. ओके, इन दिस नंबर वंस प्लेस इज 0, which is even number, so 570 is even number, so 2 can exactly divide 570. Okay, if you want to check it, let's do division. Okay, 2 twos are 4, 5 minus 4 1, let's bring down 7. Now 8 twos are 16, yeah, if you 2 8s are 16, so 2 8s are 16, let's do subtraction, we get 1. Okay, now let's bring down 0, 2 5s are 10. Okay, so now the remainder is 0. It means 2 divided 570 exactly. It means 2 can divide every even number. Okay, so ye hame division kiye bina hi pata chal sakta hai. For example, 2 एग्जैक्टली डिवाइड कर सकता है? कैसे पता चलेगा? इतने बड़े नंबर का अगर हम डिवीजन करने बैठे तो बहुत टाइम निकल जाएगा, पर आप देखिए कि यहाँ पे 1 के प्लेस पे है 2 और 2 है इवन नंबर, तो हमें डायरेक्टली पता चल गया कि यस, दिस नंबर इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 2. इजी, राइट? नाउ लेट्स लर्न अबाउट 3. सो द नंबर इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 3 if the sum of the digits of a number is divisible by 3. Okay, यानी कि दिए गए नंबर के जो डिजिट्स हैं उसका सम 3 से डिविजिबल है तो 3 उस नंबर को डिवाइड कर सकता है. ओके, फॉर एग्जाम्पल 15, क्या 3 15 को डिवाइड कर सकता है? कैसे फाइंड आउट करेंगे? हम इस नंबर के डिजिट्स को ऐड करेंगे. ओके, 1 प्लस 5 6, क्या 6 3 से डिविजिबल है? यस, 3 टू जा 6. ओके, तो 15 भी 3 से डिविजिबल है. ओके, एंड वी नो दैट 3 5 जा 15. ओके, लेट्स टेक वन मोर एग्जांपल, क्या 126 को 3 एग्जैक्टली डिवाइड कर पाएगा?
ये हमें डिवीज़न से ही पता चलेगा। लेकिन अगर हमें डिवीज़न ना करना हो तो कैसे पता चलेगा? इफ़ यू नो द रूल देन यू नो दैट इफ़ सम ऑफ द डिजिट्स आर डिविजिबल बाई 3 देन दिस नंबर इज डिविजिबल बाई 3। ओके, सो वॉट इज़ द सम? 1 + 2 = 3, 3 + 6 = 9। ओके, एंड 9 इज डिविजिबल बाई 3। ओके, वी नो दैट 3 × 3 = 9। ओके, यानी कि ये जो नंबर है उसमें जो डिजिट है 1, 2, 6, इनका हमें एडिशन करना है। और अगर वो एडिशन 3 से डिविजिबल है तो ये नंबर 3 से डिविजिबल है। ओके, तो 6 + 2 = 8, 8 + 1 = 9, and 3 × 3 = 9। इट मीन्स दिस नंबर इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाई 3। ओके, लेट्स टेक वन मोर एग्जाम्पल, 125। क्या ये नंबर 3 से डिविजिबल है? नहीं, क्योंकि 5 + 2 = 7, and 7 + 1 = 8। क्या 8 डिविजिबल है 3 से? नहीं, 3 के टेबल में 8 नहीं आता। 3 × 3 = 1, 3 × 2 = 6, 3 × 3 = 9। ओके, इट मीन्स 8 इज नॉट डिविजिबल बाई 3, देन दिस नंबर इज नॉट डिविजिबल बाई 3। सो दिस रूल इज सिंपल, राइट? नाउ लेट्स लर्न अबाउट 4। नंबर इज डिविजिबल बाई 4 इफ द नंबर फॉर्म्ड बाई लास्ट टू डिजिट्स ऑफ द नंबर इज डिविजिबल बाई 4। ओके, यानी कि दिए गए नंबर में से लास्ट टू डिजिट, नंबर के लास्ट टू डिजिट यानी कि 1 और 10 के प्लेस से जो नंबर बनेगा वो 4 से डिविजिबल होगा, तो पूरा नंबर 4 से डिविजिबल होगा। ओके, फॉर एग्जांपल 568। ओके, इन 568 लास्ट टू डिजिट आर दिस टू डिजिट्स। ओके, 1s प्लेस एंड 10s प्लेस डिजिट आर लास्ट टू डिजिट बिकॉज वी स्टार्ट रीडिंग नंबर फ्रॉम द लेफ्ट साइड। ओके, तो राइट साइड वाले सबसे पहले जो डिजिट होगे वो नंबर के लास्ट टू डिजिट होगे। ओके, तो 68 है, अगर 68 4 से डिविजिबल होगा तो ये पूरा नंबर 4 से डिविजिबल होगा। ओके, सो लेट्स फाइंड आउट इफ 4 कैन डिवाइड 68 और नॉट। 68 divided by 4, 4 × 1 = 4, इफ यू डू सब्ट्रैक्शन वी गेट 2। ओके, 6 − 4 = 2, नाउ लेट्स ब्रिंग डाउन 8, एंड वी नो दैट 4 × 7 = 28। ओके, नाउ रिमाइंडर इज 0, सो 4 एग्जैक्टली डिवाइड 68, इट मीन्स 568 इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाई 4, राइट? दिस वन इज वेरी सिंपल। अ नंबर इज डिविजिबल बाई 5 इफ द वंस डिजिट ऑफ द नंबर इज ईदर 0 or 5। यानी कि जो नंबर दिया गया है उसका 1 का डिजिट 0 होगा या फिर 5 होगा तो वो 5 से डिविजिबल होगा। ओके, फॉर एग्जांपल 20 में 1 के डिजिट पे 1 के प्लेस पे है 0, तो 0 है यानी कि वो 5 से डिविजिबल है। ओके, फॉर एग्जांपल 45 में 1 के प्लेस पे है 5। ओके, सो जिस नंबर में 1 के प्लेस पे 0 होगा या फिर 5 होगा वो 5 से डिविजिबल होगी। ओके, फॉर एग्जांपल दिस नंबर। ओके, क्या ये नंबर 5 से डिविजिबल है या नहीं? यस, बिकॉज यहाँ पे 1 के प्लेस पे है 5। ओके, सो दिस नंबर इज डिविजिबल बाय 5। ओके, फॉर एग्जांपल क्या ये नंबर 5 से एग्जैक्टली डिविजिबल है? हाँ है, क्योंकि यहाँ पे 1 के प्लेस पे है 0। ओके, सो जिस नंबर में 1 के प्लेस पे 0 हो या फिर 5 हो वो नंबर 5 से एग्जैक्टली डिविजिबल है। इजी, राइट? Now let's learn about 6 and 9. A number is divisible by 6 if the number is divisible by both 2 and 3. Okay? कोई number 6 से divisible होगा जब वो number 2 और 3 दोनों से divisible होगा. Okay? If a number is divisible by both 2 and 3, then that number is divisible by 6. Okay? 2 से divisibility के लिए क्या rule था? Even number होना चाहिए. Okay? और 3 से divisibility के लिए क्या rule था? कि नंबर्स के डिजिट्स का सम 3 से डिविजिबल होना चाहिए। ओके, सो जो नंबर ये दोनों रूल फॉलो करता हो या मतलब कि 2 और 3 दोनों से डिविजिबल हो तो वो नंबर 6 से डिविजिबल होगा। ओके, नाउ 9। नंबर इज डिविजिबल बाय 9 इफ द सम ऑफ द डिजिट्स ऑफ द नंबर इज डिविजिबल बाय 9। ओके, सेम एज 3, अगर नंबर के डिजिट्स का सम 9 से डिविजिबल है तो वो नंबर 9 से डिविजिबल है। ओके, फॉर एग्जांपल 225,
इज दिस नंबर डिविजिबल बाई 9? क्या ये नंबर 9 से डिविजिबल है? चलिए फाइंड आउट करते हैं. 2 + 2 = 4, 4 + 5 = 9, एंड 9 इज डिविजिबल बाई 9. 9 × 1 = 9, राइट? तो ये नंबर भी 9 से डिविजिबल है. ईजी, राइट? नाउ लास्ट वन इज 10. ओके, नंबर इज डिविजिबल बाई 10 इफ द वंस डिजिट ऑफ द नंबर इज 0. ओके, यानी कि नंबर में 1 का डिजिट 0 हो तो वो नंबर 10 से डिविजिबल है. फॉर एग्जाम्पल, दिस नंबर इज डिविजिबल बाई 10 बिकॉज हियर वंस डिजिट इज 0. ओके, दिस नंबर इज डिविजिबल बाई 10 बिकॉज हियर वंस डिजिट इज 0. ओके, इफ यू वॉन्ट टू चेक, लेट्स टेक दिस एग्जाम्पल. 450 डिवाइडेड बाई 10. ओके, 10 × 1 = 10, 10 × 2 = 20, 10 × 3 = 30, 10 × 4 = 40. ओके, 5. ओके, लेट्स ब्रिंग डाउन 0. नाउ 10 × 5 = 50. ओके, ईजी, राइट? सो किसी भी नंबर में 1 के प्लेस पे 0 होगा तो वो नंबर 10 से डिविजिबल होगा. सो डियर स्टूडेंट्स, वी लर्न अबाउट डिविजिबिलिटी रूल्स विच वेयर वेरी ईजी. ओके, यू हैव टू राइट इट डाउन इन योर नोटबुक सो यू कैन मेमोराइज इट. ये रूल्स आपको आगे मैथ्स में, कैलकुलेशन में बहुत ही काम आने वाले हैं. ओके, अगर आप कोई एग्जाम्पल सॉल्व करोगे और उसमें कैलकुलेशन आया और आपको डिविजन करने की जरूरत पड़ी तो फिर फटाफट आपको जानना पड़ेगा कि आप जो नंबर डिवाइड कर रहे हैं वो कौन से नंबर से डिविजिबल है. ओके, तो तब ये रूल्स आपको बहुत काम आएंगे. तो आपको ये आगे बहुत काम आने वाला है. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो राइट डाउन इन योर नोटबुक एंड मेमोराइज इट नाइसली एंड प्रैक्टिस विथ मोर नंबर्स सो यू कैन लर्न बेटर. ओके, सो डियर स्टूडेंट्स, दिस वॉज अवर थर्ड लेसन ऑफ 5th स्टैंडर्ड, फैक्टर्स एंड मल्टीपल्स. इट कम्प्लीट्स हियर. इफ़ यू वॉन्ट टू वॉच ऑल द पार्ट्स ऑफ फैक्टर्स एंड मल्टीपल देन दे आर अवेलेबल इन प्ले लिस्ट ऑफ क्लास 5 ऑन अवर चैनल. ओके, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब दिस चैनल and press the bell icon so you get notification every time we upload a video. Okay, we are going to complete every chapter of 5th standard, so don't worry, I'll be here available, and if you have any query then type in comment box, I'll try to reply it. Okay, thank you.